पापा पापा, आज स्कूल में मैडम ने मुझे मुर्गा बना दिया। क्या सच में? और ये मैडम इसी रास्ते से आएंगी? हाँ पापा, आती है। आने दो, तुम्हारी टीचर को आज मैं नहीं छोड़ूंगा। पापा वो देखो, उसी गाड़ी में मेरी टीचर बैठकर आ रही है। ठीक है, अब देखो तुम्हारी टीचर के साथ क्या होता है, और उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर अनदेखा मत करना। अगर परीक्षा में पास होना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना है और कमेंट में माँ सरस्वती लिखना मत भूलना। पापा, आपने तो टीचर का कचूमर बना दिया।